अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जैसा कि आपने पहले देखा फार्मिंग से रिलेटेड जो भी था, कैटल फार्मिंग से रिलेटेड, आज उसी की एपिसोड समझ लें इस व्लॉग के अंदर। बकरियों से रिलेटेड जो अपने फार्म पे हमने रखी हुई हैं वो आपको नस्ल दिखाएंगे और उनका रहने सहने का तरीका, कैसे उसको रखते हैं। जी, जो सबसे बेहतर चारा है वो जंतर है बकरियों के लिए, और ये जो घास है इस तरह चर के बकरी जो तैयार होती है वो बड़ी अच्छी है। उसके अलावा जो मिक्स राशन है वो भी हम इन्हें देते हैं वनडे की शक्ल में, जिसे TMR भी कहते हैं आजकल। वो अपना बना लें, किसी कंपनी का ले लें, वो भी लाजमी है, क्योंकि ये इसीलिए हेल्दी नज़र आएंगी, अदरवाइज़ कमज़ोर होती जाएंगी। गर्मी बहुत ज़्यादा है, पानी हर टाइम इनके सामने होना चाहिए। तो इनकी भी टाइमली वैक्सीनेशन करवाएं ताकि बकरियों को बीमारियां ना हों। टेडी नस्ल में है, जिसे राजनपुरी भी बोलते हैं। ये बच्चे हैं उनके, और ये ब्रीडर है वाइट, और ये भी टेडी नस्ल में वाइट एंड ब्लैक है। और आगे चले जाएं वो भी बकरी है। ये इनके बच्चे अपनी घर की ब्रीड है। ये फ़िलहाल हमने ब्रीडर छोड़ा हुआ है बकरियों के, देसी बकरियों के बीच में। और उस साइड पे वो नागरी ब्राउन है। नहीं जी, ये हमारे पंजाब टेडी नस्ल जो है पंजाब की नस्ल नहीं है जी, ये है सिंध से है जी, राजनपुर वाली साइड से वहाँ की नस्ल है। तो वहाँ ज़्यादा गर्मी पड़ती है, तो पंजाब में भी ये फिट है, इसकी कुव्वत मुदाफ़त भी ठीक है, ब्रीडिंग में भी अच्छी है, और ख़ूबसूरती में भी। साइज़ इसका छोटा होता है जिसे ज़ीरो साइज़ बोलते हैं। ये आपके सामने है। जो देसी बकरियाँ उनकी हाइट आपके सामने है, उनकी हाइट भी बड़ी होती है हर हिसाब से, कान शान, और दूध की प्रोडक्शन भी उनकी ज़्यादा है। ये अपने बच्चे पालती हैं सिर्फ। जब आप कोई बकरी या बकरा कोई भी जानवर ख़रीद के लाते हैं, इसकी यहाँ पे ला के कोई स्पेशल कोई वैक्सीनेशन करवाते हैं या ऐसे ही बकरों में अपने उसमें छोड़ देते हैं? फौरी वैक्सीनेशन नहीं होती। जानवर स्ट्रेस में आ जाता है, इनको 2-4 दिन इनका पानी बदलता है, इनको रखते हैं हम। उसके फ़ौरन बाद हम बकरियों की तकरीबन 1 वीक के बाद डीवार्मिंग करते हैं, और फिर उनका वेट देखते हैं। वेट कम है ज़्यादा, थोड़ा वेट और बेहतर होगा तो उसके बाद हम जो टाइम की वैक्सीनेशन है वो हम वैक्सीनेशन करते हैं, ठीक है। और इनको सफाई सुथराई में आपको शेड दिखाऊंगा कि वहाँ पे हमने लकड़ी के पायलट रखे हुए हैं ताकि ये अपने पेशाब के ऊपर ना बैठें, गंदी ना हो। तो जैसे देखें अब ये हैं वहाँ घूम फिर रही हैं, बिल्कुल साफ़ सुथरी हैं, कोई इनके ऊपर स्पॉट नहीं है। और सर्दी में ये प्रॉब्लम ज़्यादा होती है इनको गंदा रहने की, और ये मसाइल इनको पैदा होते हैं। ये सारे अभी न्यू बॉर्न बच्चे हैं, समझ लें, जो बड़े हो रहे हैं। इसने भी बच्चे दिए हुए हैं, ठीक है ना। अब ये दोबारा प्रेग्नेंट होने वाली है, तो सेहत इसकी देख लें, आपके सामने है। कलर भी, गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, खुराक पे है कि जितनी अच्छी खुराक होगी उतनी बकरी अच्छी बनेगी। खुराक पे और पानी पे, और फौरी ट्रीटमेंट, क्योंकि ये बहुत सेंसिटिव होती हैं बड़े जानवरों से, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है बकरी ये वाली। ठीक है जी, 1 भी देती है, 2 भी देती है, 3 भी देती है, ये अल्लाह के काम है, ये कोई फिक्स नहीं है। तो ज़्यादातर देसी बकरियां जो हैं तकरीबन 2 देती हैं, इससे ज़्यादा भी देती हैं, कोई 1 भी दे देती हैं। तो कितना टाइम पीरियड ये लेती है बच्चे देने? ये 6 महीने के अंदर डिलीवर कर देती है, तकरीबन 6 मंथ के अंदर। तो सुना है कि ये जो टेडी नस्ल है ये बच्चे ज़्यादा देती है? टेडी नस्ल बच्चे ज़्यादा देती है। उनके 3-3 होते हैं, 2-2, 3-3, 4-4 भी दे देती है टेडी नस्ल। तो ये भी 4-4 दे देती है, मगर टेडी में जो ओए ब्रीडर नू पासे करो, तो बकरियां गब्बन ही ना कर दो। तो आपने ये जो कजला रखा हुआ है, ये कजला ये भी आप वैसे पालते हैं? ये कजला समझ लें कि उसकी फ़ीमेल है जी। वो तो हमने कुर्बानी पे जो ब्रीडर था वो ज़िबा कर दिया, तो उसकी फ़ीमेल है। ये भी मेरे ख्याल से सोने वाली है, उम्मीद है ये भी सोने वाली है, क्रॉस है उसी कजरे से। काफ़ी जानवर कुर्बानी पे ज़िबा हो गए। टेडी नस्ल में सारे कलर तकरीबन होते हैं आजकल ज़्यादा। जैसे वो अब्लिक है, वाइट एंड ब्लैक है, फुल ब्लैक है, थोड़ी सी जो ब्लैक और वाइट में है,
ब्राउन एंड वाइट है, टेडी में काफ़ी कलर है। वो जैसे जैसे जिस तरह क्रॉस होते हैं उसी तरह के आगे बच्चे आते हैं और नस्ल चलती रही है। देखें सारे बच्चे वाइट हैं, आपको दिखाएगा कैमरामैन। वो आगे ब्लैक हैं, वो देसी बकरियों के बच्चे हैं वो वाले, ये वाइट के पीछे ये ब्लैक, एक वो ब्लैक बकरी है टेडी, वो दिखाएं। और ये इधर देखें देसी ब्रीडर है ये जिसके कान लंबे से हैं, ये बच्चा, इसको ज़रा दिखाएं। और ये वाइट ब्रीडर है टेडियों का। जी टेडी नस्ल के सींग भी होते हैं, मगर ज़्यादातर के हमने देखा है जो सिंध से आती है नस्ल, इनमें सींग नहीं है, मगर टेडी नस्ल के सींग भी होते हैं, सींग के बगैर भी होती है। तो कई जो छोटे बच्चे पैदा होते हैं उनको डी हार्न कर देते हैं, उनके सींग ख़त्म कर देते हैं। तो देसी बकरियों के तो वैसे भी सींग लोगों को अच्छे लगते हैं, वो ऐसे ही चलती हैं, बड़ी बकरी जो है। ये देखिए माशाल्लाह टेडी में वाइट एंड ब्लैक, बहुत ही खूबसूरत पिंक नोज़ में है। इसी तरह एक का मुंह, वो लाना यार वो वाली ब्लैक मुंह वाली, एक और दिखाते हैं आपको। अब ये जब क्रॉस होंगी इनमें से जिसे कहते हैं अबलग बच्चे भी हो सकते हैं, वाइट से क्रॉस हो रही हैं। ये ले आओ इधर ले आओ, ठीक है। और आपके सामने इनकी सेहत भी देख लें, माशाल्लाह बड़ी अच्छी सेहत है। ये दूसरी है। अब ये जब क्रॉस होंगी तो इनमें से किसी तरह का, ये अल्लाह के काम है, बच्चा पैदा होगा, वो अल्लाह को पता है। आपके सामने है माशाल्लाह, ये देख लें। जानवर पहले में आया था तो काफ़ी तादाद में थे, अब कोई तादाद कम हुई है? तादाद कम है। एक तो हमारे पास जो लॉट थी कुर्बानी की, वो कुर्बानी पे जिसे कहते हैं अल्लाह को प्यारे हो गए हैं, ज़िबा हो गए हैं, तो बिक गए हैं, कुछ अपने कर लिए हमने। तो बाकी का ये है कि कुछ बकरियां हमारी वो आरफ वाला हैं, तो वहाँ क्योंकि ब्रीडर ज़रा और अच्छी क्वालिटी का, वहाँ से वो क्रॉस होके आती हैं। तो ये भी ब्रीडर आपको मैंने दिखाया, ब्लैक अच्छा है, पर उस तरह से अच्छा नहीं है, क्योंकि अब आके बहुत क्वालिटी का ब्रीडर मांगते हैं लोग। तो आगे मौसम सही होगा तो वो भी बकरियां इधर आ जाएंगी, आपको ज़्यादा रौनक मिलेगी। और देखें बच्चे माशाल्लाह ने दिए हुए हैं, इनके बच्चों के साथ ज़्यादा हम मेहनत कर रहे हैं। तो गर्मी की शिद्दत बहुत ज़्यादा है, उन्होंने बच्चे दिए हैं, बच्चे देने के बाद बकरी एक दफ़ा कमज़ोर होती है, दूध भी बच्चों को फीड करा रही है, तो ओवरऑल उस वजह से भी ये कमज़ोर हो जाती हैं बकरियाँ। वैसे देखने में भी जारी बात है, मौसम की शिद्दत भी इतनी ज़्यादा है, उस वजह से भी वीकनेस आ जाती है। बकरी हमेशा याद रखिएगा, कमज़ोर भी नज़र आए कोई इशू नहीं होता, बकरी भूखी नहीं मरती, बकरी हमेशा ज़्यादा पेट भर के मरती है, क्योंकि बकरी हर वक्त खाती रहती है। बकरी भूखी नहीं मरती, बकरी हमेशा रजी हुई मरती, जिसे पंजाबी में कहते हैं। जी बिल्कुल, बकरियां रखनी चाहिए, बहुत अच्छा शौक़ है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है, बिल्कुल रखनी चाहिए। मगर सबसे सेंसिटिव जो जानवर है वो बकरी है, बड़ी जल्दी बीमार होती है, थोड़ा सा ज़्यादा खा ले बीमार होती है, इसमें बहुत से मसाइल आ जाते हैं, इसलिए कि इसकी टेक केयर ज़्यादा करनी पड़ती है। और बाकी के जानवर हैं बड़े गुजारा कर जाते हैं, बकरी ओवरऑल सेंसिटिव है। तो इसमें ये है कि अब जैसे हमारे पास देसी बकरियां दूसरी नस्ल की हैं, जो टैडन है, टैडी बकरी है, उसकी अलहदा से हमने सिस्टम बनाया हुआ है, क्योंकि वो साइज़ में छोटी हैं, उनको अलहदा से हम उसकी टेक केयर करते हैं, दूसरों की अलहदा करते हैं। मगर जब बाहर हम इनको चराई के लिए छोड़ते हैं वो इकट्ठी होती हैं। जी तो नाजरीन, आज का व्लॉग हमारा इख्तिताम पजीर होता है।
नेक्स्ट व्लॉग नई चीज़ के साथ फिर हाजिर होंगे। इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।